हाय दोस्तों। हाथी शरीर से भारी होने के कारण कूद नहीं सकता है, पर 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। एक हाथी का औसत वजन 5000 किलोग्राम तक होता है और एक बेबी हाथी का वजन लगभग 100 से 120 किलोग्राम तक होता है। हाथी का औसत जीवन काल 70 वर्ष तक होता है। पूरे विश्व में थाईलैंड मात्र एक ऐसा देश है जहां सफ़ेद कलर का हाथी पाया जाता है। बाकी सभी जगह स्लेटी कलर के हाथी पाए जाते हैं।